आ, हेलो दोस्तों, आज हम इस गेम की मदद से आपको कुछ ड्राइविंग का टिप्स एंड ट्रिक्स भी बताएंगे। तो सबसे पहले हम गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और हम रिवर्स गियर में था, सॉरी, अब हम फ्रंट गियर में डाल दिए हैं। अब हम सबसे पहले जो है अपना लेफ़्ट ले लेंगे। फ्रंट गियर है, पहले ये स्टॉप, ब्रेक ब्रेक ब्रेक, रिवर्स कर रहा है थोड़ा गाड़ी को। ये अब स्टॉप, डैन, हमको अब गैस देना है। और पहले हम रोड को देख लेंगे, रोड क्रॉस करने से पहले कोई गाड़ी तो नहीं आ रही है। और हम क्रॉस करने के बाद ये राइट लेने के बाद हम अपना पोजीशन पे आ गए। ब्रेक ले लेंगे और सेट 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 ट्रक बुझा दिया। ट्वेल्व किलोमीटर पर आवर। ब्रेक ले लेंगे कि हम नए ड्राइवर हैं। ब्रेक ले लेंगे, किधर जाएगी गाड़ी। हमको जाना है लेफ्ट का इंडिकेटर, ओके, हमने ऑन कर दिया। ब्रेक लेना पड़ेगा। पास मांग रहा, थोड़ा हम रिवर्स कर लेते हैं। Sit.